हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल ए वी टेक में। दोस्तों, ये चाइना का फ़ोन है। इस फ़ोन का चार्जिंग जैक ख़राब हो गया है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे चार्जिंग जैक चाइना मोबाइल के कैसे चेंज करते हैं। ठीक है दोस्तों, बने रहिए मेरी वीडियो में, अंत तक वीडियो देखिए दोस्तों, आपको पूरा समझ में आएगा। चाइना का जैक आसानी से चेंज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चाइना फ़ोन की जैक, इसके पहले सारे पेज खोल लेने हैं। ठीक है दोस्तों, सारे पेज आसानी से खुल जाते हैं। पेज खोल लिए सारे हमने। इसके बाद इसे खोलने के बाद इसके ये पीसीबी ऐसे बाहर निकाल लेते हैं। थोड़ा सा ध्यान से निकालना। कई बार यहाँ हम कभी स्पीकर के तार तोड़ दें, रिंगर के तार टूट सकते हैं, माइक के तार टूट सकते हैं, है ना, लाइट के तार टूट सकते हैं। इसका ध्यान रखना, थोड़ा सा आराम से खोलना, कोई दिक्कत नहीं, आसानी से निकल जाएगा। ये चार्जिंग जैक है दोस्तों, इसे चेंज करेंगे। जैक चेंज करने से पहले ये कीपैड का पत्ता उतारना बहुत ज़रूरी रहता है, क्योंकि अगर गर्म हीट हम लगाते हैं दोस्तों तो एक कीपैड का पत्ता ख़राब होने का डर रहता है ना। पत्ता उतारने के बाद डर नहीं रहेगा। आप चार्जिंग जैक पे पेस्ट लगा लेते हैं दोस्तों। पेस्ट लगाने के बाद नॉर्मल हीट से हम जैक को उतार देंगे। नॉर्मल हीट रखनी है बस, ज़्यादा हीट नहीं रखनी है। ज़्यादा हीट रखने से भी दिक्कत हो जाती है ना। नॉर्मल रखना, जितनी इसकी ज़रूरत हो। सेट कर लेना अपनी। ठीक है, जैक तो उतर गया। उतारने के बाद अब थोड़ा सा इस पर पेस्ट लगा के जो है हल्के हाथ से सोल्डिंग कर देंगे। सारे प्रिंट को साफ़ कर लेंगे अच्छी तरह से, और उसके बाद फिर जैक लगा देंगे, है ना। पहले थोड़ा सा पेट्रोल लेके ब्रश से साफ़ कर लेते हैं। ठीक है, पेट्रोल लगा के मैं थोड़ा ब्रश से साफ़ कर लेता हूँ। थोड़ा साफ़ क्लीन हो जाएगा, अच्छी तरह से क्लीन हो जाएगा तो अच्छा लगेगा ना। ये जैक है, इसकी जैकों की पिनों पे भी सोल्डिंग करनी बहुत ज़रूरी रहती है दोस्तों। देखिए, जैकों के पिन पे हम सोल्डिंग कर लेते हैं आसानी से। देखिए, सोल्डिंग कर ली हमने। सोल्डिंग करने के बाद दोस्तों अब पेस्ट लगा लेते हैं थोड़ा प्रिंट पे। उनके प्रिंट पे पेस्ट सोल्ड करके थोड़ा सा हल्का सा, उसके बाद हम इसे नॉर्मल हीट से आसानी से फिट कर देंगे ना दोस्तों। ये देखिए, सारे प्रिंट में अच्छी तरह से साफ कर लेता हूँ और दोबारा सोल्डिंग कर रहा हूँ। ये थोड़ा सा सेट करना है दोस्तों बस, और नॉर्मल हीट से आसानी से बैठ जाता है। इसमें कोई रिस्क या कोई टेंशन नहीं होती है, आराम से लग जाता है। ये बहुत आसानी से लग जाता है। देखिए, आसानी से फिट हो गया दोस्तों। ठीक है, नॉर्मल हीट ही रखनी है ना। ज़्यादा हीट रखोगे तो दोस्तों कई बार जैक भी ख़राब हो जाता है और इसकी पीसीबी में भी दिक्कत आ जाती है ना। देखिए, आसानी से जो है जैक फिट हो गया दोस्तों। अब जो है मैं आपको इसके जो पीछे की पिन है उस पर हल्के हाथ से सोल्डिंग कर लेते हैं, और फिर चार्जिंग करके दिखाएंगे आपको हम। जैक हमारा आसानी से फिट हो गया है। जैक फिट हो चुका है कंप्लीट, मतलब। अब दोस्तों थोड़ी सी पिन है एक दो, उससे मैं सेट कर लेता हूँ बस। उसके बाद ये ओके है, करना कुछ नहीं है आपको बस। ये देखिए, फ्रंट एकदम फर्स्ट क्लास तरीके से लग गए हैं। अब जो है दोस्तों बैटरी लगा के मैं आपको इसे जो है चेक करके दिखाता हूँ चार्जिंग इसकी किस प्रकार से हो रही है ना। अब जो है इसे जो है ये देखिए, चार्जिंग कनेक्ट हो चुकी है और चालू हो जाएगी अब वो। ये देखिए, बैटरी लो है, थोड़ा सा स्लो काम कर रही है, कोई दिक्कत नहीं, चालू हो गया। ठीक है दोस्तों, हम देखिए चार्जिंग फुल स्पीड पे अपने चालू हो गई। अब आसानी से चार्ज करेगा फ़ोन पूरा। ठीक है दोस्तों, फ़ोन फिट करने के बाद भी दिखा दिया मैंने। देखो, फ़ोन फिट करने के बाद भी कंप्लीट चार्ज करेगा ये, है ना। फर्स्ट क्लास, कोई ऐसी दिक्कत नहीं आएगी इसमें, आसानी से चार्ज करेगा। ठीक है दोस्तों।